क्या ऊपर गया, यहाँ से सपोर्ट दिया जा रहा है तो ठीक है। तो कैंडल तो अच्छे नहीं बना रहे, सपोर्ट नहीं चाहिए। ठीक है, इसमें भी एक बाइंग का एक ट्रेड किया जा सकता है गाइस यहाँ से। ठीक है, 1 घंटे पे देखो ना, बाइंग एरिया से बाइंग आया, व्यू पॉजिटिव है, बाइंग एरिया से बाइंग आ रहा है। ठीक है, और देखा जाए तो इसमें देखो, यही सेम सेटअप पे तो हमने ट्रेड लिया है। देखो इसी सेम सेटअप पे तो हमने बिटकॉइन में ट्रेड लिया। देखो बाइंग एरिया से बाइंग आ रहा है, पूरा सेलिंग एरिया है, लेवल टूटा, होल्डर ले रहा है, उसका जैसे मोमेंटम के लिए हमने ट्रेड लिया। लेकिन आज अगर इस वीडियो में ट्रेड लिया तो एक सेलिंग एरिया यहाँ पर देखो, यहाँ से पहले मार्केट गिरा था, उसी लेवल से गिर रहा है। ठीक है,